नमस्कार, आदाब, सलाम दोस्तों। हेयर ट्रांसप्लांट के इस सेशन में, इस वीडियो में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करना और हाँ, नीचे कमेंट देकर अपनी राय जरूर जाहिर करना। इस वीडियो को पूरा देखना और हाँ, अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस अगर मिस कर दिए हों तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो। जैसा कि हम इस चैनल में आपको हेयर से रिलेटेड, हेयर ट्रांसप्लांट से रिलेटेड हर एक इंफॉर्मेशन देने की भरपूर कोशिश करते हैं ताकि आपके बालों की स्वास्थ्य बेहतर हो सके, जो आपकी पर्सनैलिटी को बेहतर बनाने में आपका सहयोग भी दे साथ साथ। तो आज इस वीडियो में हम किस बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों? कई क्वेश्चन, कई सवाल जो हमारे दोस्तों ने भी पूछा और बहुत से कमेंट सेक्शन में भी मुझे ये सवाल आए कि एक बेहतर, एक नेचुरल हेयर लाइन, फुलर हेयर लाइन और डेंस हेयर लाइन हासिल करने के लिए, पाने के लिए कितने हेयर ग्राफ्ट्स की जरूरत होती है। ट्रांसप्लांट के बाद जो आपका ओवर टू ऑल लुक जो आता है, वो सामने हेयर लाइन कितना बेहतर तरीके से इम्प्लांट किया गया है, कितना बेहतर तरीके से आपका रिजल्ट आया है, उस चीज के ऊपर बहुत डिपेंड करता है। ठीक है, तो एक अच्छा हेयर लाइन हासिल करने के लिए कितने ग्राफ्ट्स की जरूरत पड़ती है, बहुत सी चीजों का जानना बहुत जरूरी है। यानी कि सबसे पहला एज फैक्टर, कि आपकी उम्र कितनी है। दूसरी चीज कि आपका डोनर एरिया कितना अलाउ कर रहा है। तीसरी चीज कि आपके बाल किस टेक्सचर के हैं, पतले, सीकी या मोटे, घुंघरैले, इस चीज पे भी डिपेंड करता है। ठीक है। चौथी चीज कि आपकी बॉल्डनेस की स्थिति कैसी है, यानी कि आपका जो हेयर लॉस हुआ है वो आप किस कैटेगरी में आते हैं। मतलब ये कि आपके हेयर लॉस को नापने के लिए, मापने के लिए एक स्केल का यूज किया जाता है जिसे हम नॉरवुड स्केल के नाम से जानते हैं। नॉरवुड स्केल के बारे में अगर आपने नहीं जाना है, मालूम नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ इस वीडियो पर, इस लिंक पर जाकर देख सकते हो। में है ग्रेड 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7। तो इस चीज़ पे भी डिपेंड करती है कि आपके बाल्डेस की स्थिति क्या है और उसके बाद आपका हेयर फॉल का प्रोग्रेस कैसा है, यानी कि जो हेयर फॉल हो रहे हैं वो कैसे हैं, सिवियर है, किस तरह के। इन सब चीज़ों को देखने के बाद डॉक्टर्स एसेस करते हैं कि आपको कितने ग्राफ्ट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि आपके हेयर लाइन को फिल करते हुए, एक बेहतर लुक देते हुए, फुलर डेंस हेयर लाइन देते हुए, साथ ही साथ इस बात का ख्याल रखा जाता है कि इस दौरान जो आपका हेयर लॉस हो रहा है, जो मिड में और क्राउन में जो प्रोग्रेसिव है और जहाँ बीच बीच में आपके की चमड़ी जो है वो दिखाई दे रही है, थिन हो गई है काफ़ी, तो वहाँ पर भी बालों को ऐड किया जाता है। उन बालों को जो आपके बैक साइड से, यानी कि डोनर एरिया से निकाला जाता है, उन ग्राफ्ट्स को आपके हेयर लाइन के साथ साथ यहाँ, यानी कि मिड में और क्राउन में स्प्रेड किया जाता है ताकि फ्यूचर में जब आपका हेयर लॉस हो, उन बालों का जो ट्रीट नहीं किए गए हैं, तो कम अज कम जो ट्रांसप्लांटेड हेयर वहाँ पर हैं वो आपके लुक को बनाए रखे। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए हेयर लाइन क्रिएट करते हैं। कि मैंने कहा एज फैक्टर, उम्र के हिसाब से। दूसरी चीज़ आपके बालों का टेक्सचर किस तरह का है। तीसरी चीज़ कि आपका डोनर एरिया कितना है, लिमिटेड है, वहाँ पर से हेयर्स कितने लिए जा सकते हैं। बहुत लिमिटेड अगर होता है तो आपका उतना बेहतर फुलर डेंस लुक नहीं आएगा। लेकिन अगर आपका डोनर एरिया बेहतर है, डोनर एरिया डेंस है, तो आपका हेयर लाइन के साथ साथ आपका मिड और क्राउन अच्छी तरह से कवर हो सकता है और आपको एक नेचुरल, बेहतर और फुलर लुक मिल सकता है। चौथी चीज़ कि आपका हेयर फॉल का जो प्रोग्रेस है वो किस तरह का है। पांचवी चीज़ कि आपका बाल्डनेस
किस कैटेगरी में आता है। ठीक है, इन सारी चीज़ों को देखने के बाद ही डॉक्टर्स आपको किस तरह का हेयर लाइन देना है वो आपको देते हैं। कोशिश यही करते हैं कि आपका हेयर लाइन बहुत बेहतर हो। पेशेंट को एक डिज़ायर्ड बेहतर और फुलर हेयर लाइन हासिल करने के लिए 1500 ग्राफ्ट तक की ज़रूरत होती है, जबकि एडवांस बाल्डनेस की स्थिति में आपकी बेहतर और अच्छे और फुलर और डेंस हेयर लाइन देने के लिए कम से कम 5000 ग्राफ्ट तक की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके साथ ही अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, और हाँ, चैनल को प्लीज़ लाइक करना और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं इसके साथ ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।